वेलकम टू वी लर्न। वी लर्न में आपका स्वागत है। वी आर डिस्कसिंग ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेशन 8 डेवलपमेंट सिस्टम। टॉपिक्स कवर्ड आर द चेंजिंग बिजनेस एनवायरनमेंट, द 3 S's ऑफ द ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट, formulation of the OD plan, developing business ethics, systems of training and the organizational development, culture with reference to OD system, structure and OD system, competency based OD. The changing business environment. In changing business environment, we would be discussing the global game, the performance environment, capture the value of new technology, social change, and the new customer. When we talk about the global game, global game एक ऐसा scenario है जहाँ पे not only in from the business point of view but education में भी या sports, arts किसी भी field में है, everything has now become globally more relevant. तो जितने भी communication के mixes होते हैं या फिर technology होती है, consumerism की अगर हम बात करते हैं, in a current scenario where there is a lot of social and political change, the game with which these things were played या फिर जिस तरीके से इनको टैकल किया जाता था, अब उन्होंने ग्लोबल आउटलुक ले लिया है। Why they have taken a global outlook? क्योंकि अब there is an improvement in opportunities. Risks जो हैं वो बढ़ गए हैं, there are numerous innovations that are happening, और जो change का जो phenomena है वो भी अब बहुत कॉन्टिन्यूस होता जा रहा है। When we talk about the performance environment, क्योंकि अब ग्लोबल गेम है, ग्लोबल सिनेरियो हो गया बिजनेस में, नाउ दिस सिनेरियो इज फोर्सिंग द बिजनेसेस टू टेक ऑन द परफॉर्मेंस वेरी वेरी यूनिकली। अब जो चैलेंजेस हैं, those which are posed by the global scenario, these are the challenges which are forcing the organizations to create and sustain themselves. And the only way they could sustain themselves in the current scenario is through performance improvement, is to shape their performance standard in such a way so as to develop cost effectiveness, quality effectiveness and competitive advantage. Now is a scenario when we talk about capture the value of new technology. Day in, day out, there are new technologies that are coming up. Because of the new technologies, new advancements which are happening into the real world, jo performance hai, real value hai, wo to a great extent increase ho jati hai. Now the core responsibility of all the leaders is basically to capture the advantages of these new technologies so that the performances could be improved. Now, capturing of these technologies is very, very essential. That is a taken fact. But it is also to be noted ki jo implementation hai in new technologies ka, wo इतने अच्छे ढंग से नहीं हुआ बिकॉज द रिजल्ट्स वर नॉट ड्रिवन दैट वेरी इफेक्टिवली. नाउ दिस वेरी कैपेबिलिटी फॉर अ वेरी रैपिड एंड इफेक्टिव स्ट्रैटेजी की अगर हम बात करें, इज बेसिकली द फाउंडेशन टू एनी ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट. देर इज एन इशू ऑफ सोशल चेंज. फोर्सेज ऑफ ग्लोबलाइजेशन की बात करें या फिर हम टेक्नोलॉजिकल इंप्रूवमेंट्स की बात करें,
There is one very dynamic and complex issue which is between the organization and their customers and between the workforce and the community is that of a social change, right? Ab kyunki power or informations, they are no longer the things that depend on the ability to form a relationship. They need to be understood and delivered in order to add value to the overall services. The new customers, when we talk about 21st century onwards mein jo customers ka behavioral pattern hai, that has a changed scenario from the previous centuries. Now the customers, they have their very explicit demands and they expect more of value with a given sum. Now value could be in a personal way, they are increasingly on a higher side. Expectations or your behavior hai customers ke, they are also increasing and changing because of the only fact there is a lot of choices in the products and services which are available due to global marketplace, because the scenario has shifted to global game from the local game. When we talk about the three S's of the organizational development, jo teen S hai organizational development ke, wo hai scale, speed or standards. When we say scale, globalization ke chalte jo scale hai ab operations ka, for an organization's point of view, when we talk about it, has reshaped and the performance likewise is resulting from these factors. अगर हम scale की बात करते हैं, 1984 से अब तक जो areas of operations थे, अब वो national to global scenario में बदल चुके हैं. The second is that is speed. Earlier what steady used to be a framework, now the fast speed has taken the front seat. स्टैंडर्ड्स की अगर हम बात करते हैं तो नाउ द फोकस द शिफ्ट हैज बीन फ्रॉम लोकल टू द वर्ल्ड क्लास सिनेरियो. द स्टैंडर्ड्स दे शुड मैच द वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड्स. वहीं हम फॉर्मुलेशन ऑफ ओडी प्लान्स व्हेन वी टॉक अबाउट, सो द प्राइम ऑफ एसी इज द फॉर्मुलेशन ऑफ द पर्सनल विजन मिशंस और द की रूल्स, राइट? वो हो सकता है कस्टमर पर्सपेक्टिव से या फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव से. इंटरनल पर्सपेक्टिव बहुत रोल प्ले करता है. क्या कम्युनिकेशन और लिंकेजेस हैं, दैट आल्सो डिटरमाइंस. परफॉर्मेंस डेवलपमेंट की बात करते हैं, व्हेन वी टॉक अबाउट परफॉर्मेंस डेवलपमेंट, सो देयर आर ऑर्गेनाइजेशनल मिशंस, वैल्यूज एंड कोर वैल्यूज. क्या ऑर्गेनाइजेशन के क्रिटिकल फैक्टर्स हैं, उनको identify karna. What are the organizational objectives and based on these objectives, what are the organizational performance measures and targets. Ye sabko dhyan rakhna bahut bahut essential hai. Now OD plan when we talk about is primarily comprised of the personal missions, vision or key roles jo hote hain. Kya critical success factors ho sakte hain personal ke point of view se. What are the objectives? What are the performance measures, targets and improvement functions? So it basically incorporate when we talk about OD plans, ki personal ambitions kya hai, unki jo strategy hai wo formulate karna. Phir balance out karna ki personal ambition aur personal behavior mein koi linkage bhi hai ya nahi. That is very essential because if there is some personal ambition, so all the personal behaviors, they must be directed so that that personal ambition could be achieved. After that personal ambition and behavioral aspect, they are identified and balanced. The next step is to formulate the overall organizational development plan. फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है कि शेयर्ड ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो होते हैं या एम्बिशंस होते हैं उनको फॉर्मुलेट करना. वंस दैट इज डन, द ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल मिशन एंड विजन्स आर डिजाइंड ऑन द बेसिस ऑफ मिशन एंड विजन. द डेवलपमेंट सिस्टम इज डेवलप्ड.
फिर जो ओडी सिस्टम के क्या कोर वैल्यूज होने चाहिए वो डिजाइन किए जाते हैं। आफ्टर दैट ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट के जितने भी एस्पेक्ट्स हैं उनको आपस में लिंक आउट किया जाता है। अगर हम इन सारे प्रोसेसेस को, इन सारे स्टेप्स को वी विल बी डिस्कसिंग इन डिटेल्स। सो फर्स्ट इज फॉर्मुलेशन ऑफ पर्सनल एम्बिशन। तो पर्सनल एम्बिशन में जब हम फॉर्मुलेशन की बात करते हैं तो उसमें फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट इज पर्सनल मिशन एंड विजन। पर्सनल मिशन और विजन जो स्टेटमेंट्स हैं दे आर वेरी इफेक्टिव वेयर दे आर अप्लाइड इन द फॉलोइंग क्राइटेरिया। उनके लिए कुछ क्राइटेरिया होते हैं तब वो बहुत इफेक्टिव हो सकती है। पहली, जब मिशन स्टेटमेंट जो है बहुत क्लियर, सिंपल और शॉर्ट होगी और वो प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में डिजाइन की जाती है, राइट। मिशन और विजन जो स्टेटमेंट होनी चाहिए दीज शुड बी वेरी यूनिक फॉर अ पर्सन स्पेसिफिक एंड दे आर रिकॉग्नाइजेबल टू अदर्स ऑल्सो। दे शुड बी वेरी स्पेसिफिक टू ईच अदर। मिशन और विजन बहुत स्पेसिफिक स्टेटमेंट होती हैं हर पर्सन के अकॉर्डिंगली। एक प्राइमा फेसी कंडीशन होती है व्हाइल डिजाइनिंग द मिशन एंड द विजन स्टेटमेंट, दे शुड बी पॉजिटिव इन रिस्पेक्ट और बहुत ड्यूरेबल होनी चाहिए। द विजन का जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक होता है वो एम्बिशियस होता है, व्हाट दे फोरसी इन द फ्यूचर, और ये बहुत इंस्पायरिंग होता है। द स्टेटमेंट, विजन स्टेटमेंट व्हेन वी टॉक अबाउट इट्स वेरी इंस्पायरिंग इन द सेंस दैट एवरीवन activities are directed, it influences the everyone's activity to achieve the overall objective. और जो vision statement होता है एक ही directive in the sense when we talk about it shows the path with which the objectives could be achieved, what core values need to be adopted. जो vision है it also helps in indicating how a person he wants to distinguish himself from the society. और जो अगर हम overall impact देखें vision statement का, it is also based on the self image, your self knowledge or self acceptance पे. The next step basically is of balancing the personal ambition and the personal behavior. अब ये जो दोनों का अलाइनमेंट है ये क्यों जरूरी है, बिकॉज इट हेल्प्स इन डेवलपिंग अ काइंड ऑफ इनर पीस और ये हेल्प करता है क्रेडिबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए। वहीं जो प्रोसेस है ऑफ डेवलपिंग सेल्फ नॉलेज व्हेन वी टॉक अबाउट, ये एक ऐसा प्रोसेस है विच रियली इन्वॉल्व्स एस्टैब्लिशमेंट ऑफ अ सेल्फ बैलेंस between the personal ambitions and the personal behavior. तो self knowledge की एक unique quality है कि ये balance out करता है कि आपका personal ambition क्या है, the mission, the vision that you look for yourself for a higher level of consciousness, और personal behavior का क्या मतलब है, what is the behavior, your current behavior, your present behavior to achieve that personal ambition. Now when we talk about our conscience is basically inner voice, जो हमारे अंदर से आवाज निकलती है, that takes us to use this firm conviction to help us distinguish between the right and wrong, between the fact and the fiction. तो जो हमारी conscience है वो हमें knowledge provide करती है कि we could be in a position to differentiate between the right and the wrong. अब आता है नेक्स्ट स्टेप, फॉर्मुलेटिंग द ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट प्लान। सो व्हाइल डेवलपिंग एन ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट प्लान व्हाट ऑल आर इंक्लूडेड, पहला जो एंड द फोरमोस्ट व्हिच इज इंक्लूडेड इन ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट प्लान कि ऑर्गेनाइजेशनल की या कॉर्पोरेट का मिशन क्या है, उसके कोर वैल्यूज क्या है, उसकी विजन क्या है, एंड व्हाट ऑल आर द क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर्स दैट दे लुक एंड कंसिडर्ड इंपॉर्टेंट, उनकी स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स क्या है और परफॉर्मेंस मेजर्स क्या है। नाउ फॉर्मुलेटिंग द शेयर्ड ऑर्गेनाइजेशनल एम्बिशन, किसी भी ऑर्गेनाइजेशनल एम्बिशन को सक्सेसफुली फॉर्मुलेट करने के लिए
it is very important to know how the people and their activities, they actually contribute to the whole. And they also should give a space to work together with greater enthusiasm. वो enthusiasm अगर missing होगी तो जो successful formulation है organizational ambition का वो derail हो जाता है. The organizational mission and vision की अगर हम बात करते हैं तो it is a platform which gives a lot of direction to the organization. और अगर हम दूसरे perspective में बात करें तो एक ये road map की तरह होता है which helps the organization to follow a path towards the organizational objective. The next is a shared ambition inspires creativity and motivates and mobilizes people. Then is organizational mission when we talk about. Organization ka jo mission hai, it basically takes care of identifying the organization and it also give reasons for existence. Organization ka jo mission statement hoga wo batayega ki kya humne organization ko identify kiya hai, kya businesses hone chahiye aur wo businesses aur wo business exist kyun karne chahiye. There are certain answers, questions that needs to be answered. Pehla hai for whom it exists, why it exists and which needs to be fulfilled. So these are the list of questions which are answered in the organizational mission statement. Then is organizational vision. Organizational vision ek aisa statement hai, ek aisa memorandum hai jisme organization ki long term dreams ko bataya jayega. Wo dreams, वो फैक्टर्स जो बहुत क्रिटिकल हैं सक्सेस के लिए, वो स्टैंडर्ड्स और वैल्यूज भी लिस्ट डाउन किए जाएंगे. द मिशन विजन डेवलपमेंट सिस्टम. नाउ द मिशन एंड मिशन डेवलपमेंट सिस्टम इट बेसिकली बिगिंस व्हेन द मैनेजमेंट टीम दे फॉर्मुलेट द ऑर्गेनाइजेशनल मिशन एंड विजन एंड व्हेन दे कम्युनिकेट इट टू ऑल द स्टेक होल्डर्स. जितना भी प्रोसेस है मिशन और विजन डेवलपमेंट का, ये एक ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पर ही होता है और यहां पर हर स्टेक होल्डर की एक्टिव पार्टिसिपेशन बहुत जरूरी होती है एट द अर्ली स्टेजेस. कोर वैल्यूज इन द ओडी सिस्टम में हम बात करते हैं, जो कोर वैल्यू फंक्शंस होते हैं दे एक्ट एज अ फाउंडेशन और ये जो फाउंडेशन होती है ये डायरेक्शन और सपोर्ट देता है पीपल हु आर एक्चुअली वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन. नाउ द कोर वैल्यूज जो होती हैं दे आर बेसिकली द वैल्यूज विच आर अनचेंजेबल एंड दे आर द गाइडिंग प्रिंसिपल्स अपॉन विच द कंटिन्यूटी ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन इज डिपेंडेंट. ये जो कोर वैल्यूज होती हैं ये दे आर द वैल्यूज विच रिलेट टू द इनर वैल्यूज विच हेल्प इन डिटरमाइनिंग वेयर पीपल स्टैंड विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. देन लिंकिंग द ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट. हर एक शेयर होल्डर की ड्यूटी जो होती है इट बेसिकली अराइजेज आउट ऑफ द एक्सपेक्टेशन ऑफ अ सुपीरियर एंड दे एक्सपेक्ट अ सुपीरियर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट. तो एक कंपनी की एथिकल ड्यूटी होती है टुवर्ड्स इट्स एम्प्लॉयज व्हेन वी टॉक अबाउट टू गिव देम रिस्पेक्ट एंड डिग्निटी बिकॉज दे हैव डिवोटेड लॉट ऑफ टाइम. टुवर्ड्स इट्स कस्टमर होती है कि उनको फेयर प्राइस दिया जाए द प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज से रिलेटेड एंड दे आर डिलीवर्ड ऑन टाइम. सो दिस इज देयर ड्यूटी. नाउ towards its supplier, अगर हम बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन की तो इट इज नेसेसरी बिकॉज इट हेल्प्स इन इंक्रीजिंग द वैल्यू एंड हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स कुड बी रियलाइज्ड. नाउ डेवलपिंग बिजनेस एथिक्स व्हेन वी टॉक अबाउट, सो देयर आर वैरायटी ऑफ मेथड्स दैट कुड बी एम्प्लॉयड. पहला मेथड हो सकता है कि कोड ऑफ एथिक्स राइटिंग में हो या जितने भी एथिकल बिजनेस बिहेवियर है अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन in length and breadth they are communicated. They also set permanent ethical committee also या फिर ethical audits करे जाए
कोई इन्फोर्समेंट प्रोसीजर्स भी इंट्रोड्यूस करे जा सकते हैं। सिस्टम्स ऑफ ट्रेनिंग एंड ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट। ट्रेडिशनली जब हम बात करते हैं तो ट्रेनिंग और डेवलपमेंट का फोकस जो हुआ करता था कोर्सेज पे हुआ करता था, ना कि ग्रोथ या कॉम्पिटेंस पे। नाउ देयर आर नॉर्म्स वर्सेस क्राइटेरियन व्हिच आर रेफर्ड। जितनी भी ट्रेडिशनल क्वालिफिकेशंस होती थी या ट्रेनिंग इंटरवेंशंस होती थी, दे वर बेसिकली ग्रेडेड ऑन द बेसिस हाउ वेल वन हैज डन इन कंपैरिजन टू अदर ग्रुप ऑफ पीपल। सो दिस कंपैरिजन विद अदर ग्रुप और क्लास, दिस इज रेफर्ड टू एज नॉर्म रेफरिंग। वहीं परसेंटेज रेटेड और नॉट की बात करें तो परसेंटेज रेटेड और पास और फेल असेसमेंट, ये कॉमन ट्रेडिशनल कोर्स है या ट्रेनिंग इंटरवेंशन की बात करती है। आउटकम और कॉम्पिटेंस वही बात करती है जहां बेसिकली असेसमेंट जो है वो बेस्ड होती है कॉम्पिटेंसीज पर, या फिर देर आर थ्री कैटेगरीज ऑन विच द असेसमेंट इज रिलाइड ऑन, एक कॉम्पिटेंट पे, नॉट येट कॉम्पिटेंट और इनसफिशियंट एविडेंस टू मेक अ डिसीजन पे। सिस्टम ऑफ ट्रेनिंग एंड ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट, इट इज अ चार्ट दैट नीड्स टू बी कंसिडर्ड। नाउ कल्चर विद रेफरेंस टू ओडी सिस्टम, चार्ल्स हार्डले थे जिन्होंने 4 मेजर कल्चर्स को आइडेंटिफाई किया। पहला कल्चर था द पावर कल्चर, देन इज द रोल कल्चर, देन कम्स टास्क कल्चर एंड द पर्सन कल्चर। नाउ स्ट्रक्चर एंड ओडी सिस्टम, व्हेन वी टॉक अबाउट, नाउ जिस तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्ड है दैट हेल्प्स एंड हैव अ मेजर इंपैक्ट अपॉन इट्स पीपल। सो व्हेन वी टॉक अबाउट जो स्ट्रक्चर्स हैं, दे आर टिपिकल ऑफ 4 टाइप्स। सो वन इज पावर कल्चर विच कुड बी इक्विवेलेंट टू वेब कल्चर, टास्क कल्चर जो है वो मैट्रिक्स स्ट्रक्चर के इक्विवेलेंट डिनोट किया गया है, और पर्सन कल्चर को क्लस्टर स्ट्रक्चर से डिनोट किया गया है। द ट्रेनिंग साइकिल, सो द ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट लीड बॉडी विच वॉज इन UK TBLD, इट डिस्क्राइब्स द की पर्पसेज ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। सो द की पर्पस इज टू डेवलप ह्यूमन पोटेंशियल। ऑलराइट, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट ट्रेनिंग साइकिल, सो फर्स्ट इज द स्टेज ऑफ आइडेंटिफाइंग द ट्रेनिंग नीड, देन इज द स्टेज वेयर ट्रेनिंग इज प्लान्ड एंड डिजाइन, द थर्ड इज व्हेन द ट्रेनिंग इज इंप्लीमेंटेड, एंड लास्टली द ट्रेनिंग इज इवैल्यूएटेड। There are 2 exercises. Discuss the role of training and culture in OD system. Describe the competency-based organizational development. Thank you and have a nice day. Keep learning and relearning.